बाथरूम टाइल्स के बीच की गंदी क्रैक्स देखकर लगता है घर नहीं एंशिएंट रूइंस हैं। ओब्लिवियन का वाटरप्रूफ टाइल गैप फिलर इस प्रॉब्लम का आसान सॉल्यूशन है। बस शेक करो और गैप्स में अप्लाई कर दो, फिर देखो कैसे क्रैक्स क्लीन और सील्ड दिखने लगते हैं। वाटरप्रूफ फीचर होने की वजह से बाथरूम, सिंक और बालकनी जैसे एरियाज में काफी यूजफुल है। फनी बात यह है कि इसे लगाने के बाद लोग पूछ सकते हैं नई टाइल्स लगवाई क्या। DIY लवर्स के लिए ये प्रोडक्ट काफी हैंडी है क्योंकि यूज करना सिंपल है और किसी एक्सपर्ट की जरूरत नहीं पड़ती। ट्यूब डिजाइन कंफर्टेबल है और एप्लीकेशन भी इजी रहती है। छोटे छोटे गैप्स और लीक्स को जल्दी फिक्स करने के लिए ये जेन्युइनली यूजफुल प्रोडक्ट है। घर को नीट और फ्रेश लुक देने में काफी मदद करता है।